हेलो, तो आज मैंने बनाया है बेसन का सीरा जो कि कोल्ड एंड कफ़ में बहुत हेल्पफुल है। एक्चुअली मेरे बेटे को हो चुका है कोल्ड एंड कफ़, तो मैं उसको मेडिसिन वगैरह कुछ भी ऐसा रिकमेंड नहीं करती हूँ देना। स्पेशली कोशिश करती हूँ कि होम रेमेडीज़ ही दूँ। तो मैंने पहले भी उसको ये हलवा दिया हुआ है और उससे पहले भी उसको आराम मिल चुका है, काफ़ी जल्दी रिलीफ़ मिला है। तो आज वैसे ही सेम सिचुएशन है, तो मैंने कहा चलो ठीक है, ये ट्राई करते हैं।